जी भैया, आपका नाम क्या है? बलवंत सिंह है जी। बलवंत सिंह। कौन से गांव से आए आप? कांगरपुर कांकरपुई। आपने ये जो दवाई ली है, ये शीशी ली है दवाई, ये किस चीज़ की ली है? ये खांसी जो खांसता है, खांसी की थी खांसी की। जी। तो कैसी रहे दवाई बहुत ये? आराम है पूरा, मतलब 100% हो लिया था तो 100% आराम है। अच्छा, किसी और को भी दिलवाई आपने कभी? वो तो एक दो बार पहले भी ले गया हम आपसे जब भी ठीक हुआ। अच्छा, तो वैसे मतलब जैसे औरों के लिए इस दवाई के बारे में क्या कहना चाहोगे? नहीं अच्छी है जी, दोनों को लेनी चाहिए, बहुत अच्छी चीज़ है। ठीक है, थैंक यू। बोलो दोबारा। जी। आपका नाम? बलवंत सिंह जी। बलवंत सिंह। कौन से गांव से आए? कांगरपुर जी। कांकरकुई से। ये आपने जो दवाई ली है, ये कौन सी, किस चीज़ की दवाई ली है? ये खांसी की दवा है खांसी की। जी। तो आपने इसको पहले भी लिया है? पहले से भी लिया जी। हाँ अच्छा, दो तीन फिर कल भी लेगा। तो कैसी दवाई है ये? अच्छी है जी, मतलब ऐसे ठीक है, हमारी लड़की बहुत ठीक है। अच्छा। अभी सबका सरकारी डॉक्टरों का जितने भी है अंग्रेजी वाले हाँ। सबका दिखाई ली थी आप। अच्छा। फिर हार गए यहाँ था, मका जी कोई सी दे दो आपने दी हाँ, और ठीक है वो। अब ठीक है वो? अब कोई जरूरत नहीं हो किसी दवाई की? आपने एक महीना कहा था। हाँ। उसे लेकर आराम हो रहा है, बढ़िया है, ठीक है। तो दूसरों के लिए क्या कहोगे दवाई लेने के लिए? ले भी अच्छी है, लेनी चाहिए, सब कुछ अच्छी चीज़ है। अच्छी चीज़ है। ठीक है भैया, थैंक यू।